वीडियो मेरी गुजारिश है आपने पूरी देखना। इंशाल्लाह आपको इसी वीडियो में बहुत ही मज़ा आएगा, आपको बहुत ही फ़ायदा आपको इसी वीडियो से आपको मिलेगा। वीडियो मेरे दोस्त पहले आपने पूरी देख के फिर मुझे कॉल करें। इंशाल्लाह प्राइस सुने, मुझे कॉल करें। इंशाल्लाह आपको एक अच्छा एक फ़ायदा मिलेगा मेरे भाई। आपको लोकेशन मेरी डेरा गादी खान जमपुर रोड पुलचरा बिस्मिल्लाह गोट फार्म, ये मेरी लोकेशन है। और बकरियां मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ज़्यादा इसमें जो तादाद है ना वो है 65 बकरियाँ। पहला सुबह दूसरा सुबह कोई इसमें बड़ी बकरी नहीं है। हर बकरी इसमें अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान और यंग बकरी। अच्छा कारोबार, एक बिज़नेस, एक प्रॉफिट कमाना चाहते हैं आप, ये काम लाजम करें। क्यों? इस काम में मेरे भाई बहुत ही फ़ायदा है। जो काम आप खुद सोचें, जो नबी पाक हमारे काम किया था ना, जो हमारा नबी पाक, वही काम हम काम करें, क्योंकि हमारा फ़र्ज़ बनता है, हमारा हक़ बनता है ये चीज़ और ये पालें, हम खिदमत करें और इंशाल्लाह जिस काम में बहुत ही फ़ायदा हो। और मेरे भाई चीज़ें आपके सामने ज़बरदस्त हैं और चीज़ बहुत VIP आउट क्लास में आपको ब्रिज आपको दिखा रहा हूँ, जिस ब्रिज में बहुत एक इजाफ़ा हो। मेरे भाई आप खुद सोच रहे इस काम से, इस कारोबार ऐसे ना कोई ऐसा दुनिया में कारोबार नहीं है जो इससे ज़्यादा प्रॉफिट और बरकत वाला काम हो। मेरी सोच में तो यही है। अगर मेरी सोच से कोई और हो सकता है तो मुझे पता नहीं, मेरे इल्म में यही कारोबार आ रहा है। क्योंकि जिस घर में ये बकरियां होना और कभी गुर्बत, कभी परेशानी, कभी तकलीफ़ और दुख और कभी नहीं आएगा उस घर में। क्यों मेरे भाई? इसमें बहुत एक इजाफ़ा, एक फ़ायदा होता है। बकरियों का जो दूध है मेरे दोस्त, आप घर में इस्तेमाल करें, आपके कभी आपके बुढ़ेपा नहीं आएगा ज़्यादा जल्दी और टेंशन नहीं होगी, फ़ायदा होगा इंशाल्लाह आपको। और ताकतवर दूध है, शफा वाला दूध है बकरियों में और अच्छा खासा है दूध मिलता है और बकरियों में बहुत ही फ़ायदे है। मैं अपने दोस्तों को गुजारिश करता हूँ आप ये काम करें। अगर मेरे भाई जितना आपके पास गुर्फत है आप उसके मुताबिक आप काम करें। ये रेट मैं आपको बहुत मुनासिब क्यों देता हूँ, नए फार्मिंग करें और काम स्टार्ट करें, इस रेट में बहुत ही आपको फ़ायदा मिलेगा। क्यों मेरे दोस्त? मैं आपको अच्छा शौक़ एक पैदा करवाना चाहता हूँ, अच्छा एक बिज़नेस, अच्छा एक कारोबार करवाना चाहता हूँ, आपको बहुत ही फ़ायदा हो मेरे भाई। पाकिस्तान में इनको किसी भी कोने पे आप रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। बिस्मिल्लाह गोट फार्म की आपको ऐसे रेट आपको बिस्मिल्लाह गोट फार्म की तरफ से आपको मिल रहे हैं ना, आपकी सोच से भी ज़्यादा मुनासिब मिल रहे हैं। आप पूरा नेट घूम लें, आपको अगर ऐसा रेट कोई देगा तो मुझे बताना यूसुफ भाई ये रेट आप इसी ने भी दी है, कोई रेट नहीं देगा ऐसा रेट। लेना देना नसीब मुकद्दर की बात होती है। बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे इंशाल्लाह आपको मुनासिब रेट मिलेंगे। जितना भी क्वालिटी हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मौजूद है। अगर ये लाट आप अभी उठाते हैं मुझे कॉल करें, इंशाल्लाह मुनासिब दूंगा। अगर लाट के हिसाब से फ़र्ज़ करें आप उठाते हैं, लाट के हिसाब से मैं आपको एक। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गादी खान से। सबसे पहले मैं अपने भाइयों का, दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, जो मेरे दोस्त, मेरे भाई मेरी वीडियो और दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज मेरे दोस्त एक छोटी जी मैं एक लाट मैं आपको दिखा रहा हूँ। काफ़ी दिन के बाद मैं आपको एक अच्छी एक प्राइस मुनासिब एक बहुत एक मैं आपको एक ऑफ़र देने वाला हूँ। ये बकरी बिल्कुल तैयार बकरी है, पहला सुबह बकरी का और मुंह से अभी खीरी। देखिए मेरे भाई, मैं एक अच्छा एक कारोबार, एक बिज़नेस करवाना चाहता हूँ, अच्छा शौक़ करवाना चाहता हूँ, क्योंकि मैं कहता हूँ मेरे दोस्तों को इस काम में बहुत ही फ़ायदा हो। और ये हमारा देखें अभी पहला सुबह बकरी का हमारा बना गई है और ये भी बकरी आप ये देख रहे हैं, ये भी तैयार बकरी है मेरे भाई। भूखी बकरियां अभी तक इनको खिलाया पिलाया, सीधी बात है कुछ भी नहीं है। क्या मेरी बकरियां सेल हो या ना हो, मैं वीडियो बना के सीधी सही तरीके से वीडियो बना के दिखाऊंगा, दूर से वीडियो बना के दिखाऊंगा, उसमें जानवर सही तरह से फार्म क्या है मेरे भाई, मेरी बकरियां सेल हो या ना हो, क्योंकि वीडियो सही तरह से और अच्छी तरह से बना के दिखाऊंगा, क्योंकि उसमें एक ज़्यादा इजाफा एक फ़ायदा हो जाता है मेरे भाई। जो मेरे दोस्त मेरी वीडियो दिल से देखते हैं और लाइक और कमेंट करते हैं, मैं उनका सबसे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं मेरे भाई। जो मेरी वीडियो आप दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और दिल से वीडियो मेरी और अच्छी देखते हैं मेरे भाई। और हर बकरी इसमें नौजवान और यंग बकरी, कोई इसमें ऐब नुक्स वाली बकरी नहीं है। ऐब नुक्स से पाक हैं
हर बकरी एक्टिव है। इसमें बकरा क्यों नहीं छोड़ा मेरे भाई, मैं आपको ये भी बता दूं किस वजह से नहीं छोड़ा, नहीं दिखाया, क्योंकि बकरियां प्रेग्नेंट है। अगर इसमें आप खुद अंदाज़ा लगाते सोच रहे, अगर इसमें छोड़ देते बकरा तो फिर बकरियों को तंग करता, लेकिन वो नहीं रुकता क्योंकि बड़े हैवी ब्रीडर होते हैं, क्योंकि वह बकरियों को तंग करे, क्योंकि बकरियां प्रेग्नेंट है फिर बच्चे घिरा देती है, फिर टेंशन बन जाती है। देखो अभी तो हमारे पास ही है बकरियां, क्योंकि हम आपको चीज़ देना चाहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है हम प्रेग्नेंट बकरियां में बकरा छोड़ दें, ये गलत बात है। क्योंकि मेरे भाई जो चीज़ सही तरीके से दिल से काम करे, सीधी नीयत से काम करें, उसमें एक बहुत ही बरकत हो जाती है, इजाफ़ा हो जाता है उस काम में। जो दिल से काम करें, सीधी नीयत से कारोबार करें, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत एक इजाफ़ा, एक बरकत होती है मेरे भाई। और आपको हर तरह की बकरियां दिखाता हूं, हर तरह के जानवर दिखाता हूं। और मेरा चैनल और यूट्यूब चैनल लाजम सब्सक्राइब करना होगा। इंशाल्लाह मैं आपको मुनासिब अच्छे ऐसे रेट में आपको देता रहूँगा। और मैं जो उम्मीद है आपको वीडियो मेरी पसंद आती होंगी। पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म है ना, आपको इस रेट पे कोई भी गोट फार्म आपको बकरियां नहीं देगा मेरे भाई, क्योंकि हमारे अपने ज़ाती जानवर होते हैं, हम खुद ब्रीडिंग करवाते हैं। क्यों मेरे भाई, एक अच्छा शौक़ करवाते हैं, क्योंकि रेट बहुत मुनासिब, चीज़ भी बहुत सस्ती। पाकिस्तान में इनको किसी भी कोने पे आप रखना चाहते हैं, आप बेफिक्र होकर आप रख सकते हैं। इनको कोई परेशानी, कोई दिक्कत, कोई मसला मिसाल नहीं आएगा। अगर आप शहर में रखना चाहते हैं बिल्कुल रख सकते हैं, अगर किसी गांव में आप रखना चाहते हैं गांव में रख सकते हैं, जैसा आपका दिल मुतमईन हो वैसा करें। अगर आपके पास जगह नहीं है, आपको शौक़ है, जगह नहीं है आपके पास, मेरे भाई आप किसी गरीब को लेके दें, गरीब को लेके देंगे, उसका भी कुछ गरीब का भला हो जाएगा, आपके रिस्क में भी इजाफ़ा हो जाएगा मेरे भाई। अच्छी चीज़ें हैं। और आप छोटे से सेटअप और छोटे से कारोबार करेंगे ना, जब ये काम करेंगे इंशाल्लाह आपकी सोच से भी ज़्यादा एक इजाफ़ा, एक फ़ायदा हो जाएगा। आप ऐसा करेंगे यूसुफ भाई हमें कुछ अर्सा ये काम पहले करना था, हमने अभी शायद किया है, वो नसीब की बात होती है, वो मुकद्दर की बात होती है, जैसे लिखा हो तो वैसा मिलता है। और मतलब है जो इंसान की सोच होती है, बस ये है। लेकिन मैं आपको इनका रेट आपको देता हूँ, लाट के हिसाब से मैं आपको एक रेट देता हूँ। एक होगा, अगर इसमें मुख्तलिफ लेना चाहते हैं उनका रेट मुख्तलिफ होगा, एक नहीं होगा। क्योंकि मेरे भाई मैं आपको एक अच्छी क्वालिटी, एक अच्छा बिज़नेस, अच्छा कारोबार कराना चाहता हूँ, क्योंकि एक आपको मैं बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी चीज़ देना चाहता हूँ मेरे भाई। और रेट जो इनका है वो एक होगा मेरे भाई, सिर्फ मैं आपको इनका रेट बता दूं मेरे भाई, 22,500 के हिसाब से आपको लाट के हिसाब से दूंगा। अगर इसमें मुख्तलिफ लेना चाहते हैं, या 2 या 4 या 5 या 50 लेना चाहते हैं, वो रेट मैं नहीं दूंगा जो मैंने आपको रेट दे दिया है। जितना जल्दी हो सके मुझे कॉल करें, 22,500 के हिसाब से आप लाट की लाट उठाएं। प्रेग्नेंट बकरियां सब की सब, हो सकता है कोई एक खाली ना हो, लेकिन सब के सब प्रेग्नेंट बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त बकरियां हैं। और ठीक है मेरे भाई, और अच्छी चीज़ मैंने आपको दिखा दिया, VIP आउट क्लास मैंने आपको ब्रीड दिखा दिए। अगर किसी भी नस्ल के लिए आपको जानवर चाहिए मुझे कॉल करें, आए हमें मिलें। इंशाल्लाह आपको 2022 की कुर्बानी के लिए बकरे, मुंदरे, हर तरह के अल्हम्दुलिल्लाह कैटेगरी के हर तरह के आपको जानवर मिलेंगे, वो भी बहुत मुनासिब अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे मिलेंगे। ठीक है मेरे भाई, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, हमारे सब्सक्राइबर बने, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करें, ताकि मैं वीडियो में अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, हमें देखिए इजाज़त, ओके, अल्लाह हाफिज़।